तो मैं गाँव आऊँ तो पहला दो पंक्तियाँ गाँव और माता बोलूँ कि ठंडी हवा देसी दवा, ठंडी हवा देसी दवा, प्यारी छवा संस्कृति का दिखाव क्या है, शहर वालों तुम क्या जानो गांव का स्वभाव क्या है। शहर वालों तुम क्या जानो गांव का स्वभाव क्या है। तो इसी प्रकार मैं शुरुआत करता हूँ, मैं कविता बोलूंगा एक गांव के ऊपर, और देखिए आप टाइटल देखिए कि मैं गांव बोल रहा हूँ। कविता का जो टाइटल है वो मैं गांव बोल रहा हूँ। तो आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ मैं कविता। कोई गलती हो तो बताना, मैं स्वीकार करूंगा उसको। कि तुम जा रहे हो गांव छोड़कर उन शहर की गलियों में, तुम जा रहे हो गांव छोड़कर उन शहर की गलियों में, बच्चे निकलते दादा के संग मेरी पावन गलियों में, बच्चे निकलते दादा के संग मेरी पावन गलियों में, जा रहे हो गांव छोड़कर उन शहर की गलियों में, यहाँ निकलता भोर में सूरज नई उमंग संग लेकर के, बड़े बुजुर्ग करते थे बातें चाय होका संग लेकर के, चौमासी के 4 महीने और आते दीपावली के दिन, फसल कटते ही आते थे खुशहाली के पावन दिन, फसल कटते ही आते थे खुशहाली के पावन दिन, सर्दी में तुम घुमा करते माई बिनती स्वेटर जिन, सर्दी में तुम घुमा करते माई बिनती स्वेटर जिन, और खाते थे घूम घूम कर लड्डू तिल के दिन में 3, और खाते थे घूम घूम कर लड्डू तिल के दिन में 3, माई पीछे दौड़ा करती और तुम जाते थे छिप, भूख लगते ही आंगन में आ जाते थे तुम एकदम दिख, तुम बकरी के संग बातें करते और खिलाते उसको तिन का, जो बकरी को घास खिलाते थे, तुम बकरी के संग बातें करते और खिलाते उसको दिन, कहाँ गए वो शहरी लोगों खुशहाली के पावन दिन, कहाँ गए वो शहरी लोगों खुशहाली के पावन दिन, शहर निकलता अपनी धुन में बीत जाता है संपूर्ण दिन, वापिस आओ मेरी गलियों में नहीं रह पाता मैं तुम्हारे बिन, तुम नाना के संग खेला करते मामा के संग मस्ती, नाना के संग खेला करते मामा के संग मस्ती, नानी को तुम छेड़ा करते माई नाना संग हंसती, नानी को तुम छेड़ा करते माई नाना संग हंसती, तुम जा रहे हो गांव छोड़कर उन शहर की गलियों में, वापिस लाओ वो खुशहाली मेरी पावन गलियों में। एक जिंदगी के ऊपर लिखी है। कभी एक ऐसा भी मोड़ आता है जब आपको लगता है कि यार बहुत गलत आ गए इस मोड़ पे, वो है मायूसी छा जाती है कि यूं न थका है जिंदगी, यूं न थका है जिंदगी, यूं खाई है ठोकरे जमी पे हमने, अब तो कहीं आराम होगा, मत थका है जिंदगी मेरा भी कोई मुकाम होगा, मत थका है जिंदगी मेरा भी कोई मुकाम होगा, माना लिखा है तूने मेरी लकीरों में, माना लिखा है तूने मेरी लकीरों में, कि दुख दर्द ही तेरा सामान होगा, अब ऊब गया हूँ जिंदगी तुझसे, कब मेरा इम्तिहान होगा, कब मेरा इम्तिहान होगा। सोचा था कभी हमने, सोचा था कभी हमने कि हमारा भी इस दुनिया में नाम होगा, मगर ख्वाबों को क्या पता कि अब कहीं आराम होगा, ख्वाबों को क्या पता कि अब कहीं आराम होगा। ना सोचते हुए भी लगता है, ना सोचते हुए भी लगता है मेरा बसेरा शमशान होगा, यूं न थका है जिंदगी कब मेरा इम्तिहान होगा। तो एक है जो वर्तमान में खेजड़ी को काट रहे हैं, उनको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, अभी भी रोक नहीं लग रही है, देख लिया। उसके ऊपर लिखी है कि उन जोधपुरी धरारों मान कटे, उन जोधपुरी धरारों मान कटे, मां अमृतर बलिदान कटे है, पावन धरा है गांव खेजड़ी, गुरु जम्बेश्वर जड़ा भगवान बैठे हैं, गुरु जम्बेश्वर जड़ा भगवान बैठे। 1730 तो बीत गयो अब नित नवा प्रमाण दिखे है, बस इतनी ही बलिदानी भाषा जो खेजड़ीरा प्रमाण मिटे है, जो खेजड़ीरा प्रमाण मिटे है। विष्णु यारो इतिहास बतावे यहाँ जड़ बलिदान कटे है, विष्णु यारो इतिहास बतावे यहाँ जड़ बलिदान कटे है, अभी समय है एक हो जाओ विष्णु यार थारो इतिहास मिटे है। तो एक मैंने लिखी है खुद के ऊपर ही है वो, कि ना लिखता हूँ ऐसी कविता कोई, ना लिखता हूँ ऐसी कविता कोई जिससे मैं कवि कहलाऊं, ना लिखता हूँ ऐसे लफ्ज कोई जिससे मैं छवि बनाऊं,
ना लिखता हूँ ऐसे शब्द कोई जिससे लोगों को ठेस पहुंचाऊं, मैं लिखता हूँ अपने भावों को जिससे अपनी व्यथा बताऊं, जिससे तो एक अभी शिक्षक बैठे हैं यहाँ पर कुछ मैम वगैरह, तो इनके ऊपर बोलता हूँ। मुक्त छंद है कि आदि कहूँ अनंत कहूँ क्या कहूँ मैं सार है, आदि कहूँ अनंत कहूँ क्या कहूँ मैं सार है, गंध कहूँ इत्र कहूँ वो तो एक कुशवार है, शिष्य हो या शिष्या हो वो हृदय का हार है, तीनों लोग धर के रखते शिक्षक का प्रहार है। के काशी घूमे कुरु घूमे घूम लिया संसार, काशी घूमे कुरु घूमे घूम लिया संसार, गुरु जैसा जन ना मिला मिल गए हजार। तो एक मैंने कविता लिखी है यहीं पे, भिखारी जो होते हैं उनके ऊपर लिखी है कि गांव में उनको कैसा घर आए हुए उनको वापस नहीं जाने देते खाली हाथ, और शहर का जो है दृश्य वो आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ कि चार रोटी का जोगी है वे हाथ पसारे चौगट आगे। यहाँ शहर का विवरण कर रहा हूँ। चार रोटी का जोगी है वे हाथ पसारे चौगट आगे, थे पाड़ो हो मोटा गंडक घर में पाने भगो चौबुक सागे, थे पाड़ो हो मोटा गंडक घर में पाने भगो चौबुक सागे, बे सर्दी गर्मी चौमासो रात बितावे सड़कों रे माथे, थे एसी कूलर ऊनी वस्त्र गंडका ने दो कलंगा रे माथे। कुत्ते पाल लेंगे अगर घर के आगे आए हुए भिखारी को रोटी नहीं देंगे, के थे एसी कूलर ऊनी वस्त्र गंडका ने दो कलंगा ने माथे, एंड मानव मर्यादारो एक नियम बड़ो अनोखो है, गंडकारी वैल्यू ज्यादा है मनखारो एक जरोखो है, गंडकारी वैल्यू ज्यादा है मनखारो एक जरोखो है। एक केसरी सिंह बारट नाम सुना ही होगा आपने, क्रांतिकारियों में सबसे ऊपर, और कुंवर प्रताप सिंह केसरी सिंह बारट वो उनके ऊपर लिखी है कि कथा वसूल कर पाऊं ऐसी जबर लिखी है वाणी, कथा वसूल कर पाऊं ऐसी जबर लिखी है वाणी, दोनों हाथ ऊपर को उठे फिर निसाऊं अपनी कहानी। तो आपके दोनों हाथ ऊपर को उठे फिर निसाऊं मतलब सुनाता हूं अपनी कहानी कि धधकते दंगल से जैसे गूंज उठी थी वाणी, योद्धा और योद्धानी बोले जय जय मात भवानी, योद्धा और योद्धानी बोले जय जय मात भवानी, चारों तरफ हिलोर चली थी चली और समर भवानी, फौज चली थी मतंग असुले आजाद हिंद की दीवानी, फौज चली थी मतंग असुले आजाद हिंद की दीवानी, धधक रही थी दामिनी और चमक रही थी यामिनी, धधक रही थी दामिनी और चमक रही थी यामिनी, पन्नग भी वो निकल रहा था जैसे निकली कामिनी, पन्नग भी वो निकल रहा था जैसे निकली कामिनी, त्रिलोचन भी उड़ेल रहे थे कुसुम मेघ से कुसुमानी, भगवान शिव खुद ऊपर से उड़ेल रहे फूलों की कुसुम मेघ से कुसुमानी, कुसुम फूल होता है उसकी मालाएं उड़ेल रहे हैं ऊपर से, विभु देख रहा था चारू दंगल की छवानी, इसु चढ़े आकाश में, इसु चढ़े आकाश में जैसे चढ़े हो वेम वीरानी, शौक मनाया मात्र ने और दे दी जनस कुर्बानी, शौक मनाया मात्र ने और दे दी जनस कुर्बानी, सरिता में छलछल करता तेज चला था पानी, अनिल भी अंधकार बना था धरती हुई वीरानी, अनिल भी अंधकार बना था धरती हुई वीरानी, पल पल उठती थी चिंगारे वो तलवारें राजपुतानी, पल पल उठती थी चिंगारे तलवारें राजपुतानी, योद्धा रण का त्याग करे वो युद्ध नहीं वैश्याणी, योद्धा रण का त्याग करे वो युद्ध नहीं वैश्याणी, दैत्य नाश का अनल पहुंचा दे ऐसी जबर जवानी, चारण कुलरों मान बढ़ायो मोटी है परबुदाई। एक छंद है छप्पई छंद है कि धरा शीश सो धरे मरे पण खेत न मूके, भागे सो नहीं लड़े सूरपद कदी न चूके, निराधार को देखती है आधार आप बल अड़ग वचन उच्चार, स्नेह में करे नहीं छल पर स्त्रियों संग भेटे नहीं दर्द ध्यान अवधूत को, कौ समझ भेद पिंगल कहे कि यही धर्म रजपूत को, जिनको खायो अन्न बिगाड़त नागन विनको, जिनको सिर उपकार आप दियो बदलो विनको, दयावंत दातार कर्ण समो कवियन को, रण को जानत खेल अरे नित काल जरण को, सिर बिना जाहि को धड़ धड़े डरे न जम के दूत को, कौ समझ भेद पिंगल कहे कि यही धर्म रजपूत को, यही धर्म रजपूत। लास्ट फिर उसके बाद अपनी वाणी को विराम देता हूँ कि इतिहासों ने पढ़ा कलमों ने लिखा मैं वही कलम का धारण हूँ,
मत भूलो डिंगल का कवि मैं वही नरसिंह चारण हूँ, अरे मैं वही नरसिंह चारण।